अभी है ना रात के 9 बज रहे हैं और बारिश इतनी भयंकर होने लग गई ना भाई। मैंने लास्ट बारिश है ना उड़ीसा में जब घुसा था ना तब बारिश देखी थी। उसके बाद में आंध्रा और तमिलनाडु में बिल्कुल बारिश नहीं हुई थी भाई। अब बेंगलोर से जैसे ही आज बाहर निकला हूं ना भाई, आज पहले दिन ही भाई इतनी भयंकर बारिश हुई है ना भाई, हालत खराब हो गई है भाई। ये तो शुक्र है कि भाई ये राजस्थानी ढाबा मिल गया था, तो यहाँ पे आज रुकने की व्यवस्था शायद हो जाएगी। मतलब यहाँ पे भी कोई फिक्स नहीं है क्योंकि ये भी रात, मतलब पूरी रात तक चलता है ना, तो भाई कोई फिक्स नहीं है। देखता हूँ भाई आज कहाँ यहाँ इससे हो तो जाएगी शायद, कुछ कह नहीं सकता भाई, क्योंकि उन्होंने भी बोला है कि मतलब रात तक का इनका देर तक चलता है। तो भाई देखता हूँ, टेंट लगाने की भी जगह नहीं है। बारिश के साथ साथ हवा भी तेज से चल रही है भाई। टेंट लगाऊंगा तो टेंट भी फट जाएगा भाई। महादेव जी जब परीक्षा लेते हैं ना बहुत तगड़ी ले लेते हैं भाई। देखता हूँ क्या होता है यार। यात्रा में भाई ऐसे दिन भी आते रहते हैं यार। हाय मेरे महादेव।